डीजीपीडीएमए इरफान अली काठिया ने कहा है कि तरीमो हेडवर्क्स पर आज 9 लाख क्यूसेक करेला पहुंचने का इम्कान है। सदनाई के मकाम पर खतरा बढ़ा तो हमें शगाफ डालना पड़ेगा। हेड मोहम्मद वाला पर 8 लाख क्यूसेक पानी करेला पहुंचेगा। ज़रूरत पड़ने पर हेड मोहम्मद वाला पर भी शगाफ डालना पड़ सकता है। भारत ने सलाल डैम से मुताल्लिक़ ऑफिशियल मालूमात नहीं दी। सलाल डैम हेड मराला से 78 किलोमीटर दूर है। अभी तस्दीक नहीं कर सकते कि हेड मराला पर कितना पानी आएगा। पीडीएमए ने तमाम कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को हाई अलर्ट कर दिया।